वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ़ यू। थर्ड क्लास में हमने आई से एल तक की फ़ोनिक साउंड की थी। सो आज हम एम से पी तक की फ़ोनिक साउंड करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले एम की फ़ोनिक साउंड। एम की फ़ोनिक साउंड हमारे पास एक ही होती है, वो क्या है? म। एम को कैसे प्रोनाउंशिएट करते हैं? म से। देखो MONEY क्या बना जे? मनी। MONEY कौन सी फोनिक साउंड आए? मनी की, म की फोनिक साउंड आई। ठीक है। उसके बाद MAKE क्या बना? मेक। क्या बना ये? मेक। सो इसकी एम की फोनिक साउंड कौन सी है? म। नेक्स्ट आ जाए एन पर। एन की फोनिक साउंड न से स्टार्ट होती है। देखो NEVER क्या बना? नेवर। नेवर। ठीक है। कैसी फोनिक साउंड आ रही है? एन की। उसके बाद ENTERY एंट्री। एंट्री। एन की कौन सी साउंड आ रही है? न की। ठीक है। देखो जितने भी हमारे पास कंसोनेंट्स होते हैं, कंसोनेंट्स की मैक्सिमम एक या दो फोनिक साउंड होती हैं, उससे ज़्यादा कंसोनेंट्स की बिल्कुल भी फोनिक साउंड नहीं होती। देखिए अब हमारे पास वॉवल्स हैं AEIOU, ये हमारे वॉवल्स हैं। वॉवल्स के मल्टीपल फोनिक साउंड होती हैं। जैसे मैंने आपको पहले ए की फोनिक साउंड बताई थी, उसमें भी बहुत ज़्यादा थी। ई की भी फोनिक साउंड बहुत थी, आई की भी। अब हम करेंगे ओ। ठीक है। ओ के बाद यू आएगा, यू की भी मल्टीपल फोनिक साउंड होंगी। चलो अब हम चलते हैं ओ पर। ओ को हमने 5 टाइप से डिनोट किया है। कितनी फोनिक साउंड है इसकी? 5 टाइप। ओ, अ, औ, उ, ओ। ठीक है। जैसे देखो ओ को क्या कहा? ओ, ओनली। इसको ओनली नहीं बोलेंगे, ओनली। ओ की साउंड आएगी, ओनली। ये क्या हुआ? MORE, मोर। फोनिक साउंड पर ध्यान दें। क्या बोल रहे हैं? मोर। ओ की साउंड आ रही है। उसके बाद क्या आया? SON, सन। सन। कौन सी साउंड आ रही है? की साउंड आ रही है, सन। ठीक है। नेक्स्ट इट MONEY क्या बना? मनी। क्या बना ये? मनी। ठीक है। साउंड किसकी आई? की साउंड आ रही है। उसके बाद ओ, ये क्या है? ओ मतलब ऑप्शन। इसको ओ नहीं बोलेंगे, ओ बोलेंगे, ऑप्शन। TION, ऑप्शन। ठीक है। इसके बाद क्या आ गया? अपॉर्चुनिटी। अपॉर्चुनिटी ओ की आएगी, अपॉर्चुनिटी। नेक्स्ट आ जाए छोटा ऊ। छोटा ऊ। देखो पहले हमने सिंगल ओ किया, सिंगल ओ भी यूज़ होता है। सिंगल ओ की ये 3 प्रोनाउंसिएशन है, फोनिक साउंड है। उसके बाद जब हम ओ को डबल ओ यूज़ करते हैं, उसकी फोनिक साउंड क्या होगी? डबल ओ। डबल ओ की एक तो फोनिक साउंड होगी छोटा ऊ और बड़ा ऊ। छोटा ऊ देखो जैसे WOOD क्या बना? वुड। क्या बना ये? वुड। ऐसे ही सेकंड एग्जाम्पल BOOK, बुक। छोटे ऊ की साउंड आ रही है। ठीक है। नेक्स्ट BROOM, ब्रूम।
बड़े ऊ की ऊम, ऊम वाली साउंड आ रही है इसमें से, तो क्या बना ये, ब्रूम, SPOON, स्पून, बड़े ऊ की साउंड आ रही है। ठीक है, तो ये थी हमारी ओ की 5 साउंड्स, फोनिक साउंड्स। उसके बाद आ जाते हैं हम पी पर। पी को हम 2 टाइप से डिनोट करते हैं। सबसे पहले तो सिंपल पी होता है, सिंपल पी को हम प से डिनोट करते हैं, फोनिक साउंड इसकी प होगी। ठीक है, इसकी फोनिक साउंड प है तो क्या बनाइए, PEN, पेन। ठीक है, नेक्स्ट हो गया POINT, पॉइंट। उसके बाद ये पी की साउंड थी। पी को हम और भी यूज़ करते हैं, जब पी के साथ एच लग जाती है वो क्या बन जाता है, फ बन जाता है। क्या बनता है, फ। उसकी फोनिक साउंड क्या होगी, फ होगी। ठीक है, जैसे PHOTO, फोटो, PHOTO, फोटो, फ की साउंड आ रही है। और जैसे उसके बाद फ़ोन, FONE, फ़ोन। ठीक है, तो ये थी पी की साउंड, फोनिक साउंड प, और जब पी के साथ एच लग जाती है वो फ बन जाता है। ठीक है, ओके। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।